ইসিএল এর বালি নিয়ে যাওয়ার ডাম্পারের ধাক্কায় মৃত্যু এক প্রবীণ বৃদ্ধার বালিবোঝায় ডাম্পারের নিচে চাপা পড়ে মৃত্যু হল এক বৃদ্ধার ঘটনাটি দামোদর নদ থেকে ইসিএল সাইডিংয়ে বালি নিয়ে যাওয়ার সময় অমৃতনগর কলিয়ারির কাছে বিহার রাস্তার মধ্যে ঘটে বৃদ্ধার মহিলার নাম চিন্তা দেবী গেনেরি বয়স সাতান্ন জানা যায় যে ওই বৃদ্ধা নাতির সঙ্গে স্কুটিতে করে পুজো করতে গিয়েছিল সেই সময় ওই খারাপ রাস্তা দিয়ে যাবার সময় ওই বালিবোঝাই ডাম্পার চলে আসে এবং ধাক্কা মারে ফলে ডাম্পারের নিচে ঝাপা পড়ে যায় এবং ঘটনাস্থলে মৃত্যু হয় তার ঘটনায় এলাকার আশেপাশের মানুষ ছুটে এসে ক্ষতিপূরণের দাবিতে পথ অবরোধ করে তাছাড়া তাদের দাবি রাস্তাটি বেহাল অবস্থায় রয়েছে এর মধ্যেই ভারী যানবাহন যাতায়াত করছে সেসব যানবাহন চলাচল করতে দেওয়া যাবে না এবং ওই রাস্তা দিয়ে বালি চলাচল করা যাবে না এই দাবি করে তারা দেহ রাস্তায় ফেলে পথ অবরোধ করে বিক্ষোভ দেখায় তাছাড়া এদিন পাঁচটি মধ্যে ব্যাপকভাবে ভাঙচুর চালিয়েছে এরপরই ঘটনাস্থলে পুলিশের বিশাল বাহিনী পৌঁছে পরিস্থিতি সামাল দিতে ছুটে আসে এই এলাকার বাসিন্দাদের দাবি বারংবার তারা এ বিষয়ে ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি জানিয়ে রাস্তা মেরামতির দাবি করলেও রাস্তা মেরামত করা হয়নি উল্টে ভারী যানবাহন চলাচল করছে বেপরোয়াভাবে এদিন বেশ কয়েকজন ব্যক্তি ও মৃতের পরিজন দাবি করে যে ডাম্পার চালক এই ডাম্পারটি চালাচ্ছিলেন তিনি মদ্যপ অবস্থায় ছিলেন পাশাপাশি সঙ্গে ছিল না কোনো ডাম্পারের খালাসি আর যেখানেই দুর্ঘটনাটি ঘটে সেই অংশটিও বেহাল রাস্তা হয়ে রয়েছে যে কারণে ওই বৃদ্ধা মহিলা সেখান দিক গেলেও যান নিয়ন্ত্রণ করা যায়নি বেহাল রাস্তায় অনেকটা এই দুর্ঘটনার জন্য দায়ী বলে দাবি করেছেন স্থানীয়রা এই তো সাইড সে যা ড্রাইভার পুরা দারু और उसका साथ खलासी भी न खलासी नहीं, नहीं, खलासी नहीं।, खलासी नहीं।, नहीं है ना खलासी नहीं है खलासी ने पूरा दारू पिया है मतलब पूरा दिन रात चलते रहते बाइक भी आप नहीं ले जा पाइएगा

हम लोग चाहते हैं इसका जो मुआवजा दिलाया जाए और संगे संग दिलाया जाए और इसमें गाड़ी बंद कर दी रोड का गाड़ी बंद हो बालू गाड़ी बालू गाड़ी गाड़ी चलता है में अमृतनगर का रेजिंग चलता है कोयला नारायणपुरी से नीमचा कोयला जाता है वो चलता है चलिए का चलता है कोई दिक्कत नहीं है सब बालू गाड़ी भी सब चल रहा है यही रूट में हम लोग को दिक्कत होता है, है सिंगल रास्ता है ये लोग आराम से गाड़ी चलाता नहीं है मतलब गाड़ी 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 आ रहा बाइक आप पास तो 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 नहीं तो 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 कर पाइएगा इसमें रुकता भी नहीं अगर होता है सुबोध यादव हमारी वार्ड की एक महिला चिंता देवी पूरन पूरन मलकुल की पूजा करने जा रही थी काली मंदिर में संतावन साल उम्र और वो जा रही थी रास्ते में ये हैवी लोडेड बालू गाड़ी आया है और उसे क्रैश करके क्रैश कर दिया लोगों ने स्थानीय लोगों ने देखा है गाड़ी को रोका है और इस ये रास्ता हम लोग बारंबार हमारे यहाँ नेतृत्व देते हैं अनिल सिंह जी हैं और क्या बोलता है पी में भी हैं बारम्बार इनके तरफ से भी हमारे तरफ से भी काउंसलर के तरफ से भी बारम्बार बोला गया है ए पक्ष को कि इस रा, ये रास्ता हैवी लोडेड गाड़ी के लिए नहीं है हम लोगों ने मौखिक कई एक बार बोला है लिखित जनाया है कई एक बार कि इस रास्ते से बालू का गाड़ी नहीं जाना चाहिए इस रास्ते से कोई भी हैवी लोडेड गाड़ी नहीं जाना चाहिए लेकिन बारम बार बोलने के बावजूद भी ये लोग अपने मनमानी तरीके से कभी यहाँ के लोगों को बरगला करके कभी पानी छिड़काव कर देंगे कभी ये कर देंगे कभी वो कर देंगे और यहाँ के लोगों को स्थानीय लोगों को बरगला करके ये गाड़ी चलाते रहे आज नतीजा ये है कि एक लोग का प्राण तो, तो पहले भी दो एक यहाँ तो दुर्घटना घट चुका है जो मौत हो गया है दोनों का तो ये फिर फिर तीसरा दफा हुआ तीसरा दफा हुआ है दो मौतें हो चुकी है और छोटे मोटे दुर्घटनाएं होती रहती है टोटो का मोटरसाइकिल टोटो टोटो मोटरसाइकिल ये सब उलट जाता है ऐसा आज रास्ता का निर्माण हुआ 24 घंटा के भीतर गाड़ी चलने के बाद रास्ता टूट जाता है बालू गाड़ी चलता है उससे पानी टपकता रहता है रास्ता रहता है गड्ढा हो जाता है डेढ़ डेढ़ फीट तो क्या व्यवस्था आप लोग लीजिएगा क्या व्यवस्था अभी जो जिन जो अपने जिनके घर के परिवार के लोग की मृत्यु हुई है उन्हें বিদ্যা ব্যবসা চাকরি জটুক বিচার বিবাহ পারিবারিক অশান্তি সন্তান লাভ বাস্তু সমস্যা আরো যেকোনো সমস্যা সমাধানের একমাত্র সেরা ঠিকানা জ্যোতিষী প্রসাদ রায় আর দেরি না করে আজই চলে আসুন প্রসাদ রায়ের কাছে আমাদের ঠিকানা আর সি এইটি বেঙ্গল অম্বুজা সিটি সেন্টার দুর্গাপুর ষোলো নিয়ার জোর রোটারি ফোন নম্বর সেভেন অথবা নাইন ফোর